नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल यूनिटी सूचना विश्वकर्मा में। ये थोड़ा हमारे कम करके खोला हूँ हमारे आधा प्रेशर पंप का अभी हम इसी का सर्विसिंग कर रहे आधा हैं। से थोड़ा अभी 1 किलोमीटर में है। ये हमारा सर्विस मोटर है, ये हमारा गन है। गन से सर्विस करते हैं तो पूरा अच्छा से कंडेंसर क्लीन हो जाता है। अभी अभी हम इसको ये हमारा प्रेशर मोटर है।